में जो भर्ती चल रही है उसका एग्जाम का टाइम टेबल आ गया है। जी हाँ दोस्तों, ऐसी खबर हमें सोशल मीडिया से मिल रही है। फेसबुक, व्हाट्सएप और यूट्यूब में कुछ ऐसी जानकारियां आ रही है कि रेलवे ग्रुप डी का जो एग्ज़ाम है उसका जो टाइम टेबल चार्ट है वो तैयार हो गया है। वो मैं आपको बताने वाला हूँ इस पूरे वीडियो के अंदर कि क्या है इसकी सच्चाई। तो दोस्तों बने रहें पूरे वीडियो में, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाल बटन को आज ही दबाएं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे के बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे हम जो भी रेलवे से जुड़ी खबर आपको देंगे वो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और दोस्तों प्लीज़, आप वीडियो देखते हैं लेकिन उसे लाइक नहीं करते, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आज का माइंड क्विज क्वेश्चन है कि पृथ्वी पर कुल कितने महासागर है। ऑप्शन है 6, 9, 5 या 4। तो दोस्तों फटाफट से इसका सही जवाब कमेंट बॉक्स पे टाइप कर दीजिए और देखते हैं सबसे स्मार्ट व्यक्ति कौन है आज का। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। सोशल मीडिया में जो इमेज वायरल हो रही है वो वायरल होने वाली इमेज ये है, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है रिटर्न एग्जाम के बारे में जिक्र किया है। जो देख सकते हैं आप, रेलवे रिक्रूटमेंट सेल साउथर्न रेलवे के द्वारा यहाँ पर है, पे बैंड भी दे रखा है, यहाँ पर पे ग्रेड भी दे रखा है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो टाइम टेबल जो चार्ट है ग्रुप डी का एग्जाम होने वाला वो यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया हुआ है। देख सकते हैं आप यहाँ पर अल्फ़ाबेटिक यहाँ पर उन्होंने दे रखा कि ABTQOLFE, ये जो अल्फ़ाबेटिक नंबर जिनके नंबर नाम शुरू होते हैं इन अल्फ़ाबेटिक नंबर से, वो उनके एग्ज़ाम जो होने वाले हैं वो 12/8/2018 मतलब 12 अगस्त 2018 का यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया है। और RYHN के जो होने वाले हैं वो 19 अगस्त को बता रहे हैं, KMV के 26 अगस्त को बता रहे हैं और CIS वालों के 9 सितंबर को बता रहे हैं और माफ़ कीजिएगा, हाँ, UWXZGPJD वालों के 16 सितंबर के बता रहे हैं। तो दोस्तों ये जो इन्फॉर्मेशन है मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन कहीं से मिल रही है, कोई भी अगर आपके व्हाट्सएप पे या फेसबुक पे कहीं पर भी आपको ये फोटो देखने को मिल रही है, तो मैं आपको बताता हूँ ये 100% फेक है। जी हाँ दोस्तों, इस इमेज में इन्होंने एडिटिंग करी है। एडिटिंग करके यहाँ पर उन्होंने क्या किया है, एडिटिंग करी है लेकिन पूरी तरीके से नहीं करी है। यहाँ पर उनकी जो गलती है वो पकड़ में आ रही सारी सीधे के सीधे, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं रेफरल एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर जो है यहाँ पर उन्होंने 03/2018 कर रखा है, जबकि रेलवे ग्रुप डी में जो है 02/2018 है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर इन्होंने एडिटिंग प्रॉपर वे में नहीं करी है, इसलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो चोरी है वो पकड़ी गई है। तो दोस्तों इस वायरल वीडियो को, इस वायरल जो इमेज है इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर ना करें, किसी को इसकी इन्फॉर्मेशन ना दें। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि ये फेक न्यूज़ है। आप सभी से रिक्वेस्ट है इसे आप रोकें और इसको आप ज़्यादा वायरल ना करें, ठीक है दोस्तों। जब भी रेलवे ग्रुप डी की एग्जाम डेट आएगी, कोई भी टाइम टेबल चार्ट इसका आउट होगा, डिक्लेयर होगा, तब हम आपको ऑफिशियली जो इन्फॉर्मेशन होगी वो आपको रियल इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल के माध्यम से मिल जाएगी। तो दोस्तों जब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो, जिससे हम जो भी खबर देंगे वो आपको सबसे पहले मिल जाएगी। और बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। और दोस्तों वीडियो देखने के बाद में आप प्लीज़ लाइक का बटन जरूर दबाइए और इस इन्फॉर्मेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिसके पास में ये झूठी खबर गई है उनको मालूम पड़े कि ये जो न्यूज़ आ रही है मीडिया में, जो सोशल मीडिया में जो खबर चल रही है ये झूठ है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि ऑफिशियली नोटिफिकेशन अभी तक इसका आया नहीं है और ऑफिशियल साइट पे आप जाके देखेंगे तो यहाँ पर दूर दूर तक इसकी कोई खबर नहीं, क्योंकि अभी तो एग्जाम के फॉर्म भरे जा रहे हैं दोस्तों। अभी टाइम टेबल कहाँ से डिसाइड हो जाएगा, क्योंकि अभी तो एग्जाम के फॉर्म की लास्ट डेट 31 मार्च है दोस्तों। फॉर्म की लास्ट डेट खत्म होने के बाद में ही इसका फाइनल डिसीजन हो पाएगा और ऑफिशियल साइट पर इसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। जब तक के लिए आप थोड़ा वेट कीजिए, हमारे चैनल पर आप विजिट करते रहें, यहाँ पर आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलती है, वो भी प्रूफ के साथ में, वो भी रियल खबर के साथ में। तो थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए। आप सभी से उम्मीद करता हूँ हमारे चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे और शेयर करेंगे वीडियो को, और सब्सक्राइब जरूर करेंगे। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।